हेलो गाइस, वेलकम टू बैक माय चैनल। आज हम रॉयल इनफील्ड क्लासिक 350 का सेन स्प्रोकेट चेंज करेंगे। सेन स्प्रोकेट का प्राइस कितना होगा वो हम बताएंगे। तो अभी हम नया सेन स्प्रोकेट अनबॉक्सिंग करेंगे, देखेंगे नया सेन स्प्रोकेट और पुराना सेन स्प्रोकेट कैसे है। तो ये है न्यू सेन और ये रियर स्प्रोकेट और ये है छोटा फ्रंट। तो मैं हूँ अभी बिलिशीपाड़ा सुजुका रॉयल इनफील्ड शोरूम में। यहाँ पे सेन स्प्रोकेट मिल गया। तो अभी हम आपको देखेंगे नया सेन और पुराने सेन का डिफरेंस क्या है। तो आप तो खुद देख सकते हैं कैसे है। थोड़ा सा डार्क हो गया। तो इसके बाद मैंने लिया बड़ा रियर स्प्रोकेट। तो दोनों में तो डिफरेंस देख सकते हैं कैसे है। तो ये है न्यू फ्रंट स्प्रोकेट और ये है पुराना फ्रंट स्प्रोकेट। तो अभी दोनों को डिफरेंस दिखा दिया, दोनों में एक साथ लिया। तो अभी सेन स्प्रोकेट फिटिंग करेंगे। तो ये 3 सामान अभी वॉश करके लेकर आया। कुछ दिन बाद ये बैक टायर हम चेंज करेंगे। अगर आप देखना चाहते हो तो चैनल सब्सक्राइब करके रखो। तो अभी हम आपको सेन स्प्रोकेट का प्राइस देखेंगे। तो आप तो देख सकते हैं 1844। न्यू सेन स्प्रोकेट और सेन स्प्रोकेट फिटिंग करके टोटल बिल हुआ 2089। तो अगर आप सेन स्प्रोकेट चेंज किया तो कितना प्राइस में मिला वो कमेंट करके बता। तो पूरा काम तो हो गया। वीडियो ऐसे ख़त्म होते। वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब कमेंट करो।